हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संजीव कुमार। आज का टॉपिक है कोल्ड कॉफ़ के बारे में। हालांकि पिछली वीडियो में मैंने बताया था नॉर्मल कोल्ड कॉफ़ के बारे में। अब जो बताने जा रहा हूँ इसमें अगर आपने सीबीसी का जांच करवाया हो और उसमें स्नोफिलिया बढ़ा है तो उसमें कौन सा मेडिसिन खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर स्नोफिलिया बढ़ा है तो उसमें सबसे पहले खांसी का सिरप, मतलब कि जो सिरप होता है वो लेते हैं। उसमें डेक्सोमेथासोन, HBr, फ्लोरोपिन, एम्ब्रोक्सोल, गुआफेंसिन, मेंथोल का होना ही बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। उसका डोज है 10-10 ml 3 बार, मतलब कि 1 डेज में 30 ml की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट आता है एंटीबायोटिक्स। तो एंटीबायोटिक्स में एजिथ्रोमाइसिन 250 एंड 500 मिलीग्राम लिया जाता है। 250 किसको खाना है और 500 किसको खाना है ये भी आप लोग जान लें। 250 14 से लेकर 40 वर्ष तक के एडल्ट व्यक्तियों को खाना है और 500 40 से ऊपर के वयस्कों को खाना होता है। डोज है दोनों का सुबह और शाम। नेक्स्ट आता है एंटी एलर्जिक। एंटी एलर्जिक में होता है कि आपको मल्टोलुकास्ट विथ लेवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड क्या होता है, तो मल्टोलुकास्ट एंड लेवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड ये जो है टैबलेट सुबह और शाम 14 बरस से लेकर पूरे एडल्ट व्यक्तियों को लिया जाता है। इसमें किसी प्रकार का एज का कोई बाइंडेशन नहीं है। नेक्स्ट आता है कोई भी मेडिसिन जब खाते हैं तो उसमें एंटीबायोटिक्स खाते हैं तो उसमें गैस का बनना बहुत ही लाजिम होता है। उसमें आप पेंटोपैर 40 मिलीग्राम, थर्मोपेरिडोन 30 मिलीग्राम कैप्सूल जो है 1 टाइम खा सकते हैं, वो भी फास्टिंग में, मतलब खाली पेट जो होता है ना मॉर्निंग का, उसमें खा सकते हैं। नेक्स्ट आता है पोविडोन आयोडीन 2% गार्गल्स। उससे क्या करते हैं कि गलगला करते हैं, सुसुम पानी, 1 गिलास सुसुम पानी में 10 ml डालकर उसे गार्गल करते हैं। और नेक्स्ट आता है डाइथोकार्बामाइजिन 100 mg। उसमें क्या है, तो ये 14 बरस से लेकर 40 बरस तक के व्यक्तियों को सुबह और शाम खाना होता है। 40 से एबव को सुबह, दोपहर और शाम 3 टाइम खाना होता है। तो ये रहा आज का वीडियो जिसमें एस्नोफिलिया बढ़ा होता है, उसमें कौन सा मेडिसिन खानी चाहिए उसके बारे में मैंने बताया। हमको आशा है, नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और नेक्स्ट जो वीडियो मैं बनाऊंगा फिर उसको अपलोड करूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।